अंकल जी नमस्ते। वैसे मेरा नाम उमेश पड़ेगा, रहने वाला बनारस का हूँ। और मैं जानना चाहता हूँ अंकल जी कि आज आप जो चीज़ें यूज कर रहे हैं, हाँ, पहले से क्या समस्याएं थी आपको? पहले से मोला बहुत आराम बा। अच्छा, हाँ, उधर देख के बताइए। देखिए उधर देख रहे हैं आपको। कितने सालों से दिक्कत थी आपको? अरे लगभग 30 साल 35 साल लगभग हो गई थी। 30 से 35 साल। हाँ, क्या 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 दिक्कत थी आपको? वैसा खांसी ज्यादा आता है, सांस फूलता है। खांसी और सांस हाँ फूलता था आपका। हाँ, लेकिन अभी ऐसे क्या क्या दवा कराए थे आप? दवा कराए थे आप? दाव ऐसा नहीं करो जी, पहले खाला करा लिया अपरगन तो अंग्रेजी दवा खाए थे आप? हाँ जी, अंग्रेजी दवा इन्होंने 35 साल से किया, लेकिन कोई रिस्पॉन्स ना। नहीं था। लेकिन आज इन्होंने कुछ ऐसे दवा यूज कर रहे हैं जो नहीं रिस्पॉन्स आज तो इनके मुंह से सुनते हैं अभी। कहा के डॉक्टर कहा एक्सरे करावा करौली तो कहा टीबी भी हुए करो तो कुछ नहीं निकला। हाँ, तो वे दवा चलाना बाकी रिस्पॉन्स नहीं है। अच्छा, अभी आप दवा कौन सी यूज कर रहे हैं? इस वक्त कौन सी दवा यूज कर रहे हैं? किस कंपनी का यूज कर रहे हैं? देखिए ये दवा ये है, हाँ, पकड़िए, इसको आप यूज कर रहे हैं। हाँ, ये देखिए दवा है, कफ डाग है। ये कफ डाग यूज कर रहे हैं, खांसी में काम आती है। और एक दवा और है, ये इम्यूनोडाग है। ये जो इम्यूनोडाग यूज कर रहे हैं, ये भी पीते हैं जी? हाँ जी, ये भी पी रहे हैं। और साथ साथ में एक दवा और है, इसको बोलते हैं थंडर ब्लास्ट। हाँ, ये तीन चीज, थंडर, इम्यूनो और कफ डाग पी रहे हैं। और आज इनको पूछते हैं कितना रिस्पॉन्स है। अभी बताइए कितना रिस्पॉन्स है, कितने दिन से पी रहे हैं दवाई? लगभग महीना हो गया। 1 महीने से दवा पी रहे हैं। कितना आराम है आपको? अरे मुझे ग्राम बाला 50% तो वही गए। 50% इनको आराम है। 1 महीने की दवा इन्होंने लिया है। इनको 35 साल से खांसी आ रही थी और सांस फूलता था और कमजोरी बहुत थी। इन्होंने कमजोरी माना जाता है। कमजोरी बहुत थी, लेकिन आज इन्होंने हमारे एसएलईपीएस का इन्होंने थंडर ब्लास्ट और इम्यूनोडाक और कफ डाक इन्होंने इस्तेमाल किया और इन्हें 50% आराम है। तो कंपनी को कुछ धन्यवाद करना चाहेंगे आप? अपने तरफ से आप कुछ धन्यवाद वगैरह कहना चाहेंगे? शुक्रिया कहना चाहेंगे? चलिए, इनके तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद है कि हम दवा आप लोगों ने लाया और हमें दिया जी। और बहुत खुशी है इस चीज को बताते हुए कि इनको कम समय के अंदर अच्छा रिस्पॉन्स है। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद जी।